हाय फ्रेंड्स, मैं फिर से लेके आ गई हूँ एक और नया वीडियो। तो चलिए आइए देखते हैं आज हम कैसी गाड़ियाँ चलाएंगे। वाओ, ये क्या है? ये तो एक जेसीबी है फ्रेंड्स। देखिए देखिए कितनी अच्छी लग रही है ये जेसीबी। वाओ, कितनी तेज चल रही है। अब क्या आएगा? ओ, ये तो एक पुलिस कार है फ्रेंड्स। देखिए देखिए कितनी अच्छी लग रही है पुलिस कार। वाओ, येलो कलर की, ब्लू कलर के टायर्स के साथ। तो फ्रेंड्स जल्दी जल्दी पुलिस कार के लिए सब्सक्राइब करिए। और ये है ट्रैक्टर। चलिए चलिए ट्रैक्टर के लिए सब्सक्राइब करिए फ्रेंड्स। जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो ये देखते हैं अब कौन सा खिलौना है। ओह वाओ, ये तो एक डंपर है, येलो रेड और ब्लैक कलर का फ्रेंड्स। देखिए देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना। वाओ फ्रेंड्स, देखिए कितना अच्छा लग रहा है ये तो। वाओ, ओ वाओ, ये क्या है? ये तो एक ब्लू कलर की बस है फ्रेंड्स। वाओ फ्रेंड्स, कितनी अच्छी लग रही है ब्लू कलर की बस, है ना कितनी अच्छी फ्रेंड्स। वाओ, ये तो है एक मोटर बाइक फ्रेंड्स, रेड कलर की, है ना कितनी अच्छी मोटर बाइक। कितनी तेज चल रही है फ्रेंड्स, ये देखिए कितनी तेज मोटर बाइक चल रही है फ्रेंड्स। तो जल्दी जल्दी मोटर बाइक के लिए करिए चैनल को सब्सक्राइब फ्रेंड्स, ताकि आप और ऐसे अच्छे अच्छे खिलौने देख सकें और अच्छे अच्छे वीडियोस देख सकें फ्रेंड्स। ओ, ये तो एक रेस कार है फ्रेंड्स। देखिए देखिए कितने अच्छे से रेसिंग करते हुए जा रही है सबसे। वाओ फ्रेंड्स, है ना कितनी अच्छी। तो फ्रेंड्स ये क्या है? ये तो एक पुलिस की जिप्सी है, आर्मी की जिप्सी है तो पुलिस की नहीं। वाओ फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो पसंद आए हो तो इसको लाइक करें और चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें।